हेलो दोस्तों। तो जैसा कि अभी एसएससी सीजीएल 2023 के टीयर 1 के एग्ज़ाम हो चुके हैं और काफ़ी सारे लोग टाइपिंग टेस्ट जो कि मेंस में होने वाला है उसके लिए परेशान हैं। तो वो पूछ रहे थे कि कौन सा सॉफ्टवेयर जो है सबसे बेस्ट रहेगा टाइपिंग के लिए। तो चलिए, जो अभी मेरे हिसाब से जो बेस्ट रह सकता है आपका, ये देखिए आइकन दिख रहा है, सोनी टाइपिंग ट्यूटर। तो ये काफ़ी अच्छा है। चलिए हम दिखाते हैं इसमें अंदर क्या है, क्या चीज़ें हैं। ये फ्री भी अवेलेबल है और इसके जो एडवांस वर्जन उसके लिए आपको कुछ पे भी करना पड़ेगा। तो देखिए इसमें फ्री में बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल है। इसमें एक ही टेस्ट सेक्शन दे रखा है, तो इस पर आप इंग्लिश की टाइपिंग कर सकते हैं। इसमें काफ़ी सारे जो है पैराग्राफ्स जो है टाइपिंग के लिए आपको फ्री में दे रखे हैं। लगभग आप देख सकते हैं इसमें कितने, ये सारे पैराग्राफ आप जो है फ्री में आप इसमें टाइप कर सकते हैं। और सबसे अच्छी चीज़ ये है, इसको टाइप करने के बाद आपको रिजल्ट देखने के लिए कई सारे इसमें आपको देखने मिलेंगे सेक्शंस। जैसे कि एग्जांपल हम अभी आपको करके दिखाते हैं। ये इसको अपन ने कर दिए सबमिट। तो अलग अलग फॉर्मेट्स में देखिए ये मोस्ट एग्जाम्स के लिए अलग अलग तरीके से, और ये हाई कोर्ट एलडीसी और हाई कोर्ट स्टेनो और ये आरएसएसबी एलडीसी और ये सीएचएसएल और सीजीएल और आरआरबी क्या एनटीपीसी। तो सबसे बेहतरीन चीज़ ये रहेगा मेरी आप माने तो इसको आप डाउनलोड कर लें और इस पर आप अपना टेस्ट दें और इस वाले मोड में आप अपना रिजल्ट चेक करें। अगर आप ये आरआरबी एनटीपीसी में आप क्वालिफाई हैं तो आप मान के चले वहाँ पे 110% आप एसएससी सीजीएल का जो टाइपिंग का टेस्ट है वो बहुत ही कम मिस्टेक्स यानी एरर्स के साथ आप जो है क्वालिफाई कर लेंगे। बाकी बहुत अच्छे फीचर्स हैं, आप इसको जाइए डाउनलोड करिए। आप सभी को बेस्ट ऑफ लक। बाकी अगर इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, और जो भी डाउट हो आपके तो उसके रिगार्डिंग आप जो है वीडियो के कमेंट सेक्शन पे कमेंट कर दें, ताकि मैं उस जो भी डाउट है आपका उसको सॉल्व करने के लिए आपकी चाहे गए टॉपिक पर अगला वीडियो लेके आऊँ। बाकी आप सभी को बेस्ट ऑफ लक। जय हिंद, जय भारत।